शहर के किनारे पर एक पुराना जंगल था जिसे लोग सायाबान कहते थे। कहते हैं वहाँ एक मखलूक रहती है, ना इंसान, ना जिन, ना देव। उसका नाम कोई नहीं जानता, मगर औरतें उसे रात का दूल्हा कहती थीं। वो सिर्फ चांदनी रातों में निकलता, खूबसूरत लंबे कद का स्याह बालों वाला नौजवान, जिसकी आंखें गहरी समंदर की तरह खींचती थीं। उसकी आवाज़ में जादू था और जिस्म से एक अजीब सी खुशबू फैलती जो औरत को पागल बना देती थी। एक रात सबा नामी लड़की जंगल के करीब से गुजर रही थी। वो शादीशुदा थी, मगर उसका शौहर शहर से बाहर मुलाजिमत करता था। तन्हाई उसे खा रही थी। चांद मुकम्मल था, हवा में अजीब सी महक थी। अचानक उसने एक खूबसूरत नौजवान को देखा जो दरख्त के नीचे खड़ा मुस्कुरा रहा था। डर मत सबा, मैं तुम्हें जानता हूँ, उसने कहा। सबा हैरान हुई। तुम मुझे कैसे जानते हो? मैं तुम्हारी तन्हाई को जानता हूँ, तुम्हारी रातों को जो ख्वाबों में भी खाली हैं। वो उसके करीब आया। उसकी आंखों में ऐसी चमक थी कि सबा की मर्जी जवाब दे गई। उसने उसका हाथ पकड़ा, ठंडा था मगर जैसे बिजली दौड़ गई। वो उसे जंगल के अंदर ले गया, जहाँ एक पुराना कुआं था जिसके गिर्द फूलों की अजीब सी खुशबू थी। वहाँ कोई रोशनी न थी, मगर चांद की किरणें बराह रास्त उन पर पड़ रही थी। रात भर सबा उसके साथ रही। उसने कभी ऐसी लज्जत न पाई थी। वो मखलूक उसे छूता तो लगता था जिस्म में आग भड़क उठी हो। वो उसके कान में सरगोशियां करता, उसके जिस्म पर उंगलियां फेरता और हर लम्स के साथ सबा की रूह उससे जुड़ती जाती। जब सहरी हुई तो वो गायब हो गया, सिर्फ एक काला गुलाब छोड़कर। अगली रात सबा खुद जंगल की तरफ चली गई। वो मखलूक फिर आया। उस रात और भी शदीद था। वो उसे कुएं के अंदर ले गया, जहाँ पानी के बजाय धुआं भरा था। वहाँ उसने सबा को अपनी असल शक्ल दिखाई। उसकी पीठ पर काला पर था, आंखें सुर्ख हो गईं, मगर सबा को अब कोई फर्क न पड़ा। वो उसकी हो चुकी थी। तीसरी रात जब वो वापस आई तो उसका पेट उभर आया था। वो हामिला थी, मगर कोई इंसान का बच्चा न था। उसके अंदर कुछ हिल रहा था जो रात को रोता और दिन को सो जाता। गांव वालों ने उसे पागल कहकर निकाल दिया। आखिरी चांदनी रात को सबा कुएं पर बैठी रो रही थी। वो मखलूक आया। उसने सबा को गले लगाया और कहा, अब तुम मेरी हो, हमेशा के लिए। फिर दोनों कुएं में गायब हो गए। कहते हैं अब भी चांदनी रातों में कुएं से औरतों की आहें और एक खूबसूरत नौजवान की हंसी सुनाई देती है। जो औरत अकेली गुजरती है, उसकी तन्हाई उसे खींच लेती है। वो रात का दूल्हा अभी तक भटक रहा है, नई सबा की तलाश में।